फर्क है हेलो मुझे फ्रेंड्स, आप बदलनी है आज दुनिया और हमको तुम्हें मलयालम में बदलने देखते हैं हैं। यहाँ घर पे करने से टिकट बातें हो जाती हैं ताज़ा वो यादें कि कैसे करा मैंने शुरू था तब कोई नहीं था मेरे साथ ये में राइट साइड रोने को छोड़ चुके आईने हैं, में बाहर बैठा के गुरु साइड था बस आउटडोर यूनिट कहते लगा थे रहे लोग हैं। तेरे बस की नहीं था मेरा दिल भी नादान आइए था आपको मानता लेकर सच चलता हूँ अभी पर बाहर। कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती अब कहता है आईना आइए कहते हैं बाहर बड़ी की साइड है, बातचीत ये हमने इंडस्ट्री के प्रॉपर लोगों साइड से रेटिंग कर पूरी लिया है। पिक्चर बची है अभी ये प्रोमो देख प्रॉपर मेरे साइड किस्से रेटिंग कर दी सुनोगे है तो हमने रो दोगे बैक साइड लश्करी में। खुशी बकचोदी दोनों से भली बात थी हमें रोका था बोतों ने परिवार कुछ मुझे तुम क्या ही रोकोगे बिस्तर बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे संगीत को सब किया समर्पित लिखे दिल से गाने मेरे अमर गीत बिगी पाक को सुन गया सफर भी मेरी बातें हैं रोनो मुकलर ग्रीट मेरी माँ से पूछना मेरे बारे में बाप से लड़ी वो बेटे को गाने दे साथ में खड़ी मैं उसके सहारे से तो कैसे सोचा कि तूने हम मारेंगे कितनी दफा में गिरा कितनी दफा में उठा कितनी दफा खुदा ने मुझे को दुआ में सुना कभी नहीं रुका झुका नहीं कभी नहीं बुढ़ा बुढ़ा मैं कभी नहीं किसी के बारे कभी नहीं बोला बुरा मैं डैम मेरी आंखों पे पट्टी बांध मुझे देखना नहीं है करूँ अब की बात